बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। आज राति 12 जिले में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं संभावना। सेपटे आसूची आउ एक लघुचाप राज्य में 2 दिन पर हो पारे प्रबल वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती आज ताजा खबर। तेबे याकु नै कोन रहुची डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु ए वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे गरम गुळुगुळीरो निस्तार आनिबो प्राक मौसमी वर्षा। राज्य में आसंता 2 दिन जाए घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं एसआरसी पक्षर सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। तेबे आज राज्यर 12 जिला को पानीपाग विभाग येलो वार्निंग जारी करिछि। एहि सब जिला गुड़िक है मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, मयूरभंज, बौद्ध, कंधमाल, सुंदरगढ़, केन्दुझर और पुरी जिला। सेहीपरि उपकूल ओडिशा समेत एसबू जिला मानकरे गोटे किंबा 2टी स्थान में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। येलो वार्निंग जारी कर जाइतिबा जिले में आवश्यक पदक्षेप नेबाकू परामर्श दिया जाइछि। सेपटे एथर रजरे भिजिब ओडिशा किंतु मौसुमी विलंबित होथारु एथर रज पूर्व मौसुमी वायु ओडिशा छुई न पारे बोली भारतीय पानीपाग विभाग पक्षरु आकलन कर जाइछि। तेबे रज सुधा ओडिशा को मौसुमी छुईबा संभावना क्षीण बोली वरिष्ठ पानीपाग विज्ञानी आर.के. जेनामणि कहिसंती। या सहित से कहिसंती जे बंगोपसागर अधिकांश अंचल मौसुमी छुईलाणी। दक्षिण भारत में भी मौसुमीर अग्रगति उत्साहजनक रही। तेबे आसंता 2 दिन पूर्व मौसुमी ओडिशा आसिबार संभावना नहीं। तेबे अन्य पक्षरे रजरे ओडिशा को मौसुमी आसिबा नहीं वर्तमान सुधा आकलन होई नथिले मध्य कालबैशाखी प्रभाव में राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। एसहित एह समय वज्रपातर विपद थिबारु पदाकू न बाहरिया पई पानीपाग विभाग तरफ सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। सेपटे जलुची पश्चिम ओडिशा आहुरी 2 दिन एभली पाग रहिबो बोली पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछि। तो फ्रेंड्स एथिला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं नुआ लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट जहां आपण माने समस्त जानि रखिबा निहाती दरकार थिला। आगु को अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पई हम चैनल सहित जोड़ी हिरंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी को वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।